थोड़ा सा उधर हो जाए। आगे गाड़ी इंटर हो रही होगी कोई। हाँ, स्टेशन पर की गाड़ी इंटर हो रही होगी आगे। कब आहिस्ता हो रही? आज पिंडी से की गाड़ी आई होनी है। देवा आस्ते आस्ते लाइन ठीक कर रहे ना, ये भी है।
वो देखते ट्रेन आ रही है ना। सामने आ रही है ना ट्रेन, वो खाली है आधा। फैसलाबाद अली वो फैसलान है। ये कौन सा स्टेशन है? ये केड़ा स्टेशन है? लालामूसा। हाँ LalaMusa खारियां अभी खारियां में आएगी ना। LalaMusa खारियां खारियां अब खारियां ले LalaMusa। LalaMusa ये तो रुकी है स्टेशन से पहले ही। अब गाड़ी खड़ी हुई है ना। ये तो बहुत लेट कर रही है। आ जाओ अब नीचे खड़े रहो। हमने खोला आपके लिए गाड़ी खड़ी हुई है, आ जाओ। 12 डब्बे 18 12 ये 10 डब्बे काटे गए हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 एक मिनट 12 डब्बे। साइड पर जाओ आप लोग।